खांसी कॉफ। डॉक्टरों का मानना है कि खांसी कोई बीमारी नहीं है बल्कि दूसरे रोग के लक्षण के फलस्वरूप खांसी प्रकट होती है। सर्दी, निमोनिया, तपेदिक, दमा, अस्थमा तथा लिवर की खराबी के कारण खांसी पैदा होती है। यह वायु नली में जलन, अधिक कफ के बनने, धुआं धूल के कारण तथा स्नायु की गड़बड़ी से होती है। यह गले तथा फेफड़ों के विकारों से उत्पन्न होती है। सर्दी लग जाने के कारण जुकाम उत्पन्न हो जाता है और जुकाम ठीक होने के बाद खांसी हो जाती है। सूखी बहुत तेज खांसी, वमन कफ, खांसते खांसते सिर तथा छाती में दर्द, छाती में सुई चुभने की तरह दर्द, पसलियों में दर्द, ब्रायोनिया 30 या 6 दिन में 3-4 बार होने वाला खांसी, गले के अंदर घड़ या साए साए की आवाज होना, कुछ भी नहीं निकलता हो, उल्टी हो, इपिकाक 30 या 6, चित होकर सोने से खांसी बढ़े या दाहिने करवट सोने से बढ़े, इमोन म्यूट 30 या 6, यदि टॉन्सिल बढ़ जाने के कारण खांसी हो तो हिपोसल्फर 200 तथा कुप्रम मेटालिकम 6, बारी बारी देख सूखी खांसी जो सोने पर रात को बढ़ जाती हो, बैठने पर घटती हो, हायोसायम्स 6 या 30, सोने के बाद खांसी शुरू हो जाए और बलगम निकलने पर कुछ आराम मिले, लेकेसिस 30 या 6, सूखी खांसी जो दम फुला देने वाली हो, सोते ही बढ़ जाए, दिन में बिल्कुल भी खांसी नहीं रहती हो किंतु शाम को या रात को शुरू हो जाए, कोनियम 30 या 6, जुकाम के बाद खांसी, सूखी खांसी, बेचैनी के साथ नक्स वोमिका 30 या 200, बलगम तथा सूखी दोनों प्रकार की खांसी, गर्म चीजें लेने से आराम, सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी, ब्रायोनिया 30 और रस्टॉक्स 30, दोनों बारी बारी से देख कुत्ते की आवाज की तरह वाली खांसी, गला सुरसुरा कर शुरू होने वाली खांसी, रात को बढ़ना, एम्ब्रा ग्रिजिया 30, हुपिंग खांसी की उत्कृष्ट औषधि। जब शुरुआती अवस्था में हो, एसिड कार्बोलिक 30, केवल दिन में या भोजन के बाद होने वाली खांसी, स्टेफिसेग्रिया 30।